दोस्तों देखिए क्या हुआ। सो रहे इस लड़के के मुंह में एक जहरीली सांप घुस जाता है। फिर जो हुआ आप भी देखकर तंग रह जाएंगे। सांप के अंदर जाने से उसकी पेट जोर जोर से दर्द करने लगते हैं। जब उसका बड़ा भाई उसके मुंह के अंदर देखता है उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता है। फिर इसके दिमाग में एक आइडिया आता है और उसके पेट में जोर जोर से मारने लगता है। जिसके थोड़े ही देर बाद सांप थोड़ा सा बाहर निकल आता है, लेकिन उसको पकड़ने से पहले ही वो सांप पेट के अंदर चला जाता है। सांप को पेट से बाहर निकालने के लिए एक मरा हुआ चूहा खिलाने लगता है। दोस्तों आगे क्या हुआ, लड़के के पेट से सांप बाहर निकल आया या नहीं वो जानने से पहले अगर आप भी श्रृंगा को सम्मान करते हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखना। चूहे को मुंह के पास रखते ही सांप बाहर निकल आता है, जिसके बाद उसका बड़ा भाई सांप को बाहर निकल लेता है, लेकिन वो सब गलती से उसी को काट लेता है।